मेरे शौक़ को बेवड़ों की आदत से मत आंकिएगा, बड़ी नज़ाकत से लबों से लगाना पड़ता है। ये जो इश्क हम तुमसे करते हैं, तुम्हारे हुस्न का कमाल नहीं है। ये इश्क जो हम तुमसे करते हैं, तुम्हारे हुस्न का कमाल नहीं है। दिल तो तुम्हारी चाय पीने की आदत पर फिदा हुआ था तो तुम्हारे आने की उम्मीद में दिल में दिया जला रखा है। तुम्हारे आने की उम्मीद में दिल में दिया जला रखा है। अगर इश्क हो मुझसे तो इसे बुझने मत देना। मुझे पहाड़ पसंद है, नदियाँ पसंद है, झरने पसंद है, वादियाँ पसंद है, आकाश पसंद है। पता है क्यों? क्योंकि ये सब तुम्हें पसंद है। और पर्याय इसका ये है कि प्रेम में पड़े व्यक्ति को वह हर वस्तु प्रिय लगती है जो उसके प्रेमी को पसंद होती है। तो प्रेम को समझना है तो प्रेम करना ज़रूरी है। प्रेम करने के लिए प्रेमी होना भी ज़रूरी है। प्रेम मनुष्य जीवन को सार्थक बनाता है, बेरंग सी जिंदगी को व्यर्थ होने से बचाता है। तुम कहोगे प्रेम में दर्द भी सहना पड़ता है, तुम कहोगे प्रेम में दर्द भी सहना पड़ता है। कष्ट बिना ही प्रेम का अनुभव हो तो प्रेम की परिभाषा ही अधूरी है। प्रेम की सरलता हमें प्रकृति सिखाती है, प्रेम में नौछावर होने का पाठ पढ़ाती है। प्रियतम चाहे कितना भी कठोर चोट दे, प्रियतम चाहे कितना भी कठोर चोट दे, चुप करके रह जाना प्रेमी की कमजोरी है। प्रेम समर्पण है, त्याग है, साधना है, भक्ति है, लोभ लालच मोह माया से विरक्ति है। प्रेम की पराकाष्ठा से परे अपने भावों को उजागर तो करो, अंततः स्वयं प्रेम बन जाओगे और उस प्रेम का रंग भी सिंदूरी है। थैंक यू। क्यों लिखा जा रहा है प्रेम शब्द पर इतना? क्यों हर वक्ता बस प्रेम पर बोलना चाहता है? क्यों हर श्रोता बस प्रेम सुनना चाहता है? मन के घोड़ों को तीव्र गति से हाँका, मस्तिष्क की सुइयों को सतयुग तक घुमाया, ये क्या हुआ? निष्कर्ष पर पहुँचते ही आत्मा विलाप करने लगी, देह में कंपन जागृत हो गए और त्वचा पसीजने लगी। जिस प्रकार कृष्ण के जाने पर उनका नाम लिया जाता है, उनकी सिर्फ भक्ति की जा सकती है, उसी प्रकार लगता है प्रेम का भी संसार में कार्य समाप्त हो गया है। अवतार रूपी प्रेम साधना में लिप्त होने जा चुका है, अब सिर्फ प्रेम की भक्ति की जा सकती है, अब सिर्फ उसका नाम भजा जा सकता है। हे प्रेम, हे प्रेम, हे प्रेम। तो तुम्हारी आवाज को सुने अरसा हो चुका है और तुम हो कि मुझे याद भी नहीं करते। फोन की प्रत्येक घंटी पर उसे चहक कर उठाता हूँ, मगर किसी और का नाम देखकर मायूस सा हो जाता हूँ। क्या तुम्हें तनिक भी अंदाजा नहीं मेरी स्थिति का? क्या तुम भूल गई हो हमारे प्रेम की कहानियां? तुम कहाँ हो प्रिय? कहाँ किसी अंधेरे में परछाई की भांति अदृश्य हो, जिसे मैं चाह कर भी छू नहीं पाता हूँ। मत तड़पाओ इस अधमरे से दिल को, मत करो परेशान इन बोझल सी सांसों को। आ जाओ सिर्फ एक बार यह बताने के लिए कि तुम भी मुझे उतना ही प्रेम करती हो जितना कि मैं तुमसे। तो कुछ मर्द ऐसे भी होते हैं जो घर की परेशानियों के साथ साथ मन की परेशानियों का इलाज भी बखूबी करते हैं। उन्हें समझ आता है स्त्री का दर्द, वह भी बेचैन हो जाते हैं उन्हें गफलत में देखकर। कहाँ मिलते हैं ऐसे मर्द, कहाँ मिलते हैं ऐसे मर्द? आकाश में या पाताल में या इसी पृथ्वी के किसी संकरे से कोने में? यदि मिले तो जाने मत देना, हम सफर बने ना बने मित्र बनाकर सहेज कर रख लेना। सींच लेना उसके साथ जुड़ा हर पल, सींच लेना उसके साथ जुड़ा हर पल और पिरो देना प्रत्येक स्मृति अपने श्वास की श्रृंखला में। तो घर मेरा कहाँ है इस मुकम्मल जहाँ में, सोचता था मैं भी इस खूबसूरत ठिकाने के बारे में। बहुत ढूंढा, बहुत सोचा, पर कुछ भी मेरे हाथ ना आया। हाथ आई तो बस कुछ बेजार सी दीवारें, जो कह रही थी चीख चीख कर मुझसे, मैं ही तो हूँ तेरे ख्वाबों का महकमा, मैं ही तो हूँ तेरी नमाज की इबादत। मत ढूंढ मुझे इस दुनिया के कोने कोने में जाकर, मैं तो दफन हूँ तेरी इस मिट्टी में। तू जहाँ जाकर खड़ा हो जाएगा एक नया जहाँ, तू वहीं पाएगा। मैं फिर रहा था तेरी चाह में दर बदर,
सांसें थक रही थी, ख़त्म हो रहा था सब्र, फिर तू आया मेरी ज़िंदगी में वो मकां बन के, खाली से घरों देखो छत दे दी साया बन के, दीवारों में जिसकी प्यार का रंग भरा था, हर कोने से आती थी खुशबू तेरे जिस्म की, चार दीवार की हर ईंट में तिनके तिनके सा मिला था। जब सांस लेता हूँ मैं तो तेरे खुशबू इतर की आती है, आंखें बंद करने पर बस तू ही नज़र आती है, तू जुड़ा है मुझसे यूँ जैसे परछाई हो इस बदन की, अगर ना मिलूँ मैं किसी को तो तू भी ना मिलेगा। तू ही मेरा ख्वाब, तू ही मेरी मंजिल है, तू साथ रहे ना रहे तो जीना मेरा मुश्किल है, तू बना रहे मेरी मिट्टी का आशियाना, तू तो बना रहे मेरी मिट्टी का आशियाना, तू तुझे नमाजी मुझे जन्नत नसीब हो जाएगी।